brought to you by YourQuote, an app that makes you write and perform. कि उसने मेरा प्यार कुछ इस तरह निलाम किया, उसने मेरा प्यार कुछ इस तरह निलाम किया, मोहब्बत ने मोहब्बत को मोहब्बत से बदनाम किया. धन्यवाद. एक और, उससे प्यार कुछ इस कदर हुआ है, उससे प्यार कुछ इस कदर हुआ है, हर शख्स में उसका दीदार हुआ है, पढ़ने लिखने में दिक्कत होती थी जिसे, वो इंसान आज जमाने में शायर हुआ है. खैर, मेरा आज का टॉपिक कोई प्यार पे नहीं है. आज मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ, मेरे एक यार की कहानी, जिसने शायद जिंदगी को जीना सिखा दिया हो. एक जोक सुनाओ. बचपन में कभी रेस में हार जाता था, कभी चोट लगती थी, चाहे कितनी भी ठोकर खा लेता था, पर माँ हमेशा कहती एक जोक सुनाओ और मैं झट से खुश हो जाता था. मुझे नींद ना आने पर माँ कहती थी आंखें बंद कर ले, नींद अपने आप आ जाएगी, और मैं भी सो जाता था क्योंकि माँ जोक सुनाए बिना नहीं जाएगी. मानो ना मानो, माँ के प्यार में जादू तो होता है, वरना फूंक मारने पर कहीं जख्म ठीक नहीं होते. वो मेरी पहचान थी, मैं उसका स्वाभिमान था, वो मेरी कसौटी थी, मैं उसका मुस्कान था, जिंदगी में सुकून की लहर सी थी क्योंकि वो मेरी जवाब थी और मैं उसका इम्तिहान था. जी हाँ, था. किसी शायर ने सही ही कहा है कि ये जो खुदा है ना, इससे भी जलन होती है, वो अपने से बेहतर किसी को देख नहीं पाता, और इसलिए इसने मुझसे मेरी धड़कन छीन ली, मेरी माँ छीन ली. पुरानी गठरी में बेहद उतावले अल्फाज होते हैं, अगर छू भी दोगे तुम तो उमड़ जाने वाले ये जज्बात होते हैं. उन दिनों माँ भी आसमान से मुस्कुरा देती थी, और बाबा हमें नाराज कहाँ होने देते हैं. ना जाने क्यों नाज नहीं होता सुबह को अपनी खूबसूरती पर, क्योंकि इतने लोगों के जिंदगी से अंधेरा दूर करके मैं तो खुद को रब मान बैठता. तो बाबा भी कुछ इस तरह ही थे. मैंने जिंदगी में उनसे जंग लड़ते देखा है, तपती धूप में अकेले जलते देखा है, मैं सुकून से सो सकूं इसलिए गम में भी मुस्कुराते देखा है. जिस खुदा से मैं नजरें नहीं मिलाता था, उससे मेरी बलने लगी थी, वक्त का सूरज ढलने लगी थी, जिंदगी का मोड़ बदलने लगी थी. चलना तो सीख गया था, बस अभी उड़ान सीखना बाकी था. मैं उनका खून जो हूं, बस जोक सुनाना बाकी था. ईश्वर, अल्लाह, रब, खुदा, ना जाने कितने नाम है उनके, पर उस दिन मेरी किसी ने नहीं सुनी और बाबा चले गए मुझे फिर अकेला छोड़ के. दर्द, अफसोस, मशवरे, तसल्ली, लो जी ली मैंने जिंदगी. पर ठहरिए, अभी खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि अब यहां जो है, यहां सबका फेवरेट पार्ट होता है, मोहब्बत. हर शायर की एक ही कहानी होती है, हम तो बस हकीकत लिखते हैं, मोहब्बत हमको याद अपने आप आ जाती है. तो गौर कीजिएगा, दिया था उसने लिखकर अपना हाले दिल, थी उसमें फरियाद कही बस किसी तरह जाए तुझे वो मिल. नहीं जी पा रहा था जिसके बिना, सांस लेना भी था मुश्किल, हो जिसके पास खुदा कहाँ होता है कोई इतना काबिल, बस समझ कर उसे खुदा चाह रहा था करना उसे हासिल. वो गम का दीवार जो जिंदगी में था वो जलने लगी थी, जिस खुदा से मैं नजरें नहीं मिलाता था उससे मेरी बनने लगी थी. उस दिन लगा कि जिंदगी मुकम्मल हुई, उस दिन ऐसा लगा कि ये मेरा साथ मरते दम तक निभाएगी, प्यार करती है पगली, जोक सुनाए बिना तो नहीं जाएगी. कुछ तो सवाल भी तेरे अनोखे थे, कुछ के जवाब हम दे ना सके, कुछ तेरी बेरुखी से हम डरते थे, कुछ तेरी अजनबियत हम समझ ना सके. धड़कने तेरी पहले के जैसे भाग नहीं रही थी, दबाव में आके किसी और के तू मेरी बात मान नहीं रही थी, करी तो तेरे शायद वो था ही, पर ना जाने क्यों उसके नाम पर तू मुस्कुरा रही थी. मिला था जिस दिन तुझे पहली दफा, हूबहू उसी तरह तू शर्मा रही थी. तूने शायद गौर नहीं किया, पर उस दिन उल्टा पकड़ के मेरा खत जो तू पढ़ रही थी, ना जाने क्या समझा होगा तूने, पर तारीफ तूने बेहद की थी. और तू भी चली गई थी मेरा खत मुझे वापस पकड़ा कर, ना जाने उल्टा लिखने की कोशिश मैंने उस रात क्यों की थी. अब जो इंसान जिंदगी से इतना हारा हुआ हो, उसके लिए बचता ही क्या है. और वो चला गया मुझसे दूर, हाँ जी मुझसे, कुछ ख्वाहिशें, कुछ इरादे, कुछ कस्में, कुछ वादे, वो बचपन की रंजिश, वो गलियों की बारिश, पर कुछ था जो मैं पूरा ना कर सका, ऐसी थी उसकी गुंजाइश. और वो चला गया कहीं दूर, यही थी मेरी गुजारिश, नहीं मानी मेरी कोई गुजारिश. वो भूल गया कि एक रिश्ता है जो सबसे ऊपर है, एक यार है जो उसे मिलने को बेकरार है, और आज की ये कहानी उसके लिए मेरी यारी का ही इकरार है. क्योंकि जिंदगी में चाहे जो हो जाए, एक बात मैं हमेशा याद रखूंगा, एक यार था जो कहता था मैं जोक सुनाए बिना नहीं जाऊंगा. सो दिस इज शोभम पात्रा फ्रॉम कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, OUAT भुवनेश्वर.
थैंक यू।